कोई भी कंपनी हो, वो चाहे फिर सर्विस बेस्ड कंपनी हो या फिर प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी हो, हर किसी कंपनी के लिए एक बहुत महत्वपूर्ण स्टेप होता है, वो होता है मार्केटिंग, ब्रांडिंग। और मार्केटिंग एक ऐसी प्रोसेस होती है जिसके थ्रू क्या है सारा रेवेन्यू आता है, उस रेवेन्यू की हेल्प से क्या है सारे खर्चे निकाले जाते हैं और लोगों की सैलरी दी जाती है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रविंद्र साहू और आप देखना शुरू कर चुके हैं KMS करियर टीवी। आज के इस खास शो में हम बात करने वाले हैं MBA इन मार्केटिंग के बारे में। MBA इन मार्केटिंग क्या है, उसकी एलिजिबिलिटी क्या है, उसका ड्यूरेशन क्या है और वो कौन से एंट्रेंस एग्जाम है जिसे देने के बाद आप अच्छे कॉलेज में जाकर एडमिशन ले सकते हो, उसमें कौन कौन से सब्जेक्ट आपको पढ़ाए जाते हैं और किस किस प्रोफाइल में किस सैलरी में जाके आप जॉब कर सकते हो। इन सारे मुद्दों को लेकर हम आज के शो में बात करेंगे। तो दोस्तों शुरू करते हैं एलिजिबिलिटी से। यदि आपको MBA इन मार्केटिंग करना है तो दोस्तों ये 2 साल का पूरा फुल टाइम प्रोग्राम होता है MBA, जो प्रोफेशनल डिग्री प्रोग्राम होता है और इसमें 4 सेमेस्टर होते हैं। यदि हम एलिजिबिलिटी की बात करें तो इन जनरल जो एलिजिबिलिटी होती है MBA प्रोग्राम के लिए वो आपकी 50% होती है ग्रेजुएशन में, और यदि आप रिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो 45% में भी आप एलिजिबल हो जाते हो। यदि हम बात करें MBA में एडमिशन की तो कुछ यूनिवर्सिटीज़ होती हैं जो डायरेक्ट एडमिशन देती हैं और अपने खुद के एंट्रेंस एग्जाम के बेसिस पे एडमिशन देती हैं और वो GD और PI कराते हैं, मतलब पर्सनल इंटरव्यू कराते हैं, ग्रुप डिस्कशंस कराते हैं, उनके बेसिस पे वो स्टूडेंट्स को सिलेक्ट करते हैं और पढ़ाई कराते हैं। लेकिन यदि आपको हमारे देश के टॉप 20 IIMs में से किसी IIM में जाना है या टॉप बिजनेस स्कूल में जाना है तो उसके लिए आपको कैट और मैट जैसे एग्जाम्स को क्वालिफाई करना होता है। जो कैट है वो हमारे देश में साल में 1 बार होता है और जो मैट है वो हमारे देश में साल में 4 बार होता है। कब कब होता है हमारे देश में? जो मैट का एग्ज़ाम वो फरवरी में होता है, फिर उसके बाद मई में होता है, फिर उसके बाद सितंबर में होता है, फिर उसके बाद दिसंबर में होता है। तो इनमें से किसी भी मैट के एग्ज़ाम में आप अपीयर हो सकते हैं और उसके थ्रू आप किसी भी टॉप बिजनेस स्कूल में जा सकते हो। आपके दिमाग में एक सवाल होगा कि हमारे देश में कुल कितने बिजनेस स्कूल हैं? तो हमारे देश में लगभग 3000 से ऊपर बिजनेस स्कूल चल रहे हैं और इन सारे बिजनेस स्कूल्स में कुल मिला के लगभग 2 से 3 लाख के आसपास बच्चे पढ़ रहे हैं और यहाँ से पढ़ाई करने के बाद लोग अच्छी पोस्ट में जाते हैं और कंपनीज में क्या है अपनी सर्विसेज देते हैं। यदि हम फीस की बात करें कि MBA में एडमिशन लेने के बाद आपकी फ़ीस कितनी लगती है, तो दोस्तों अलग अलग इंस्टीट्यूशंस की अलग अलग फ़ीस होती है, अलग अलग कॉलेज की अलग अलग फ़ीस होती है। इन जनरल यदि देखा जाए तो कॉलेज की जो फ़ीस है वो 50,000 से लेकर के 10 लाख रुपए तक की फ़ीस होती है। डिपेंड करता है कि आप कौन सा कॉलेज ले रहे हैं। और यदि हम बात करें सैलरी की तो MBA करने के बाद जो आपकी सैलरी है वो आपकी स्टार्टिंग में, अगर आप कोई नॉर्मल कॉलेज से MBA करते हो या नॉर्मल कॉलेज से आप PGDM करते हो तो जो आपकी स्टार्टिंग सैलरी है वो 30 से 40,000 रुपये से हो जाती है स्टार्टिंग, और फिर जैसे जैसे आपका एक्सपीरियंस बढ़ता है वैसे वैसे आपकी सैलरी बढ़ती जाती है। और ये भी बहुत मैटर करता है कि आपने कौन से कॉलेज से MBA या PGDM किया है। कॉलेज बहुत मैटर करता है इस मामले में। लेकिन यदि हम IIMs की बात करें या जो टॉप बिजनेस स्कूल हैं उनकी बात करें, जब आप उन टॉप बिजनेस स्कूल या IIM से आप पढ़ाई करके निकलते हो तो आपका कैंपस से ही प्लेसमेंट होता है। जो आपकी स्टार्टिंग सैलरी है वो कई बार लाखों से लेकर करोड़ों के बीच में भी होती है। बहुत बार देखा गया कि IIMs के स्टूडेंट्स को 2-2, 4-4 करोड़ रुपए के पैकेजेस मिलते हुए देखे गए हैं मार्केट में। और ये वही IIMs है जो अपने प्लेसमेंट के लिए बहुत फेमस है, अपने एकेडमिक्स के लिए बहुत फेमस है, क्योंकि इन इंस्टीट्यूशंस का जो एकेडमिक्स है वो सिर्फ पढ़ाई तक सीमित नहीं है। जो इनका करिकुलम है वो पढ़ाई तक सीमित नहीं है, वो प्रॉपर प्रैक्टिकल बेस्ड है, वो प्रॉपर रिसर्च बेस्ड है। जब आप इन इंस्टीट्यूशंस में पढ़ने जाते हो तो आपको बहुत सारी मार्केट रिसर्च कराई जाती है और बहुत सारी केस स्टडीज़ कराई जाती है, जिनकी हेल्प से आपको पता चलता है कि ओवरऑल जो पढ़ाई है उस पढ़ाई का जो सार निकलता है उसे मार्केट में कैसे इंप्लीमेंट करना है, जॉब करते टाइम आपको उसे कैसे इंप्लीमेंट करना है। तो ये बहुत महत्वपूर्ण चीज़ें होती हैं कि यदि आप जहाँ से पढ़ाई कर रहे हो तो वहाँ पे कुछ आपको केस स्टडीज़ कराई जाए, कंपनीज़ की मार्केट रिसर्च कराई जाए कि वहाँ पे कैसे कैसे काम होता है। अब बात करते हैं सब्जेक्ट की कि जब आप MBA करते हो तो वहाँ पे कौन कौन से सब्जेक्ट आपको पढ़ने होते हैं। इन जनरल यदि आप मार्केटिंग से यदि आप MBA करने वाले हो तो आपको कंज्यूमर बिहेवियर, एडवर्टीजमेंट मैनेजमेंट, कॉम्पिटिटिव मार्केटिंग, बिजनेस मार्केटिंग, सेल्स फोर्स मैनेजमेंट, सेल्स प्रमोशन मार्केटिंग, ब्रांडिंग मैनेजमेंट, ये सारे बहुत सारे सब्जेक्ट पढ़ाए जाते हैं और ये सारे के सारे सब्जेक्ट आपकी मार्केटिंग से रिलेटेड होते हैं। ये वो कॉमन सब्जेक्ट हैं जो मार्केटिंग वालों को ही पढ़ाए जाते हैं, बाकी और भी सब्जेक्ट होते हैं जो आपको पढ़ाए जाते हैं। इसके अलावा एक सब्जेक्ट और होता है जिसे बोलते हैं पर्सनालिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम। जो ये सब्जेक्ट है बहुत महत्वपूर्ण होता है, क्योंकि जो दूसरे सब्जेक्ट आप पढ़ते हो उससे आपको सब्जेक्ट की नॉलेज मिलती है, लेकिन जो आपका सब्जेक्ट है PDP, पर्सनालिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम का जो सब्जेक्ट होता है, जो क्लासेस होती हैं वो आपको ये बताती हैं कि जो आपका नॉलेज है, जो आपको पूरा ज्ञान है, जो पढ़ाई से ज्ञान आपको मिल रहा है, उस ज्ञान को आपको मार्केट में जाके कैसे इंप्लीमेंट करना है। तो ये बहुत महत्वपूर्ण सब्जेक्ट है और जब आप MBA कर रहे हो तो मैं तो आपको ये सजेस्ट कर सकता हूँ कि आप वो क्लासेस कभी भी बंक ना करें। ये सारे सब्जेक्ट पढ़ने के बाद और केस स्टडीज़ करने के बाद, मार्केट में रिसर्च करने के बाद अब सवाल आता होगा मन में आपके कि भाई वो कौन सी पोस्ट हैं जिनमें जाके आपको जॉब मिलती है और एक अच्छी सैलरी ऑफर होती है।
तो मार्केटिंग से MBA करने के बाद आप किसी भी बड़ी कंपनी में या छोटी कंपनी में MNC में जाके आप अप्लाई कर सकते हैं। जैसे कि ब्रांड मैनेजर की पोस्ट में आप अप्लाई कर सकते हैं, मार्केटिंग मैनेजर की पोस्ट में अप्लाई कर सकते हैं, अकाउंट मैनेजर की प्रोफाइल के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं, रिसर्च मैनेजर के लिए अप्लाई कर सकते हैं, सेल्स मैनेजर के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं, बिजनेस डेवलपमेंट मैनेजर के लिए अप्लाई कर सकते हैं, या फिर जो आज के टाइम पे एक नई फील्ड आ गई है डिजिटल मार्केटिंग, आप डिजिटल मार्केटिंग मैनेजर के लिए भी आप अप्लाई कर सकते हैं। और आज के टाइम पे यदि आप मार्केटिंग की फील्ड में हैं तो जो डिजिटल का जो नॉलेज है, जो डिजिटल मार्केटिंग का नॉलेज है, यदि वो आप ले लेते हैं और अगर आप उसमें काम करना जानते हैं तो आपका जो काम करने का जो आउटपुट है वो हमेशा 4 गुना हो जाता है। क्योंकि आप ऑनलाइन बैठ के सारी चीज़ें जज कर सकते हो, एनालिसिस कर सकते हो कि कौन सी चीज़ें ट्रेंड में चल रही हैं, कौन सी नहीं चल रही हैं। तो ओवरऑल वो बहुत आपको हेल्प करती है आपके बिजनेस में और आपकी जॉब में। और इसके अलावा ये सारी तो प्राइवेट सेक्टर्स की प्रोफाइल नहीं। यदि हम गवर्नमेंट सेक्टर की बात करें तो मार्केटिंग से MBA करने के बाद जो इन जनरल जो वैकेंसीज आती हैं गवर्नमेंट सेक्टर की, उन सारी के लिए भी आप एलिजिबल हो जाते हो, वहाँ पे भी आप अप्लाई कर सकते हो। इन जनरल बच्चे क्या करते हैं कि MBA करने के बाद IBPS वगैरह के एग्ज़ाम क्लियर करते हैं, फिर बैंक में PO या फिर क्लर्क के लिए अप्लाई करते हैं, बैंक मैनेजर के लिए अप्लाई करते हैं। सो ऐसी बहुत सारी गवर्नमेंट सेक्टर्स की भी जॉब्स होती हैं, अवेलेबल होती हैं, जहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हो। बहुत सारी PSUs हैं जो MBA वालों को अपने यहाँ हायर करती हैं डायरेक्टली। सो ओवरऑल देखा जाए तो आप गवर्नमेंट सेक्टर, प्राइवेट सेक्टर और PSUs इन सारे के लिए आप एलिजिबल होते हो। अच्छी अच्छी पोस्ट होती हैं, अच्छी अच्छी सैलरी होती है। अब बात करते हैं उन कंपनीज़ की कि वो कौन सी कंपनीज है जो MBA डिग्री होल्डर्स को क्या है अपने यहाँ जॉब में ज्वाइन कराती हैं। तो जितनी भी दुनिया में कंपनी, वो फेसबुक हो, वो गूगल हो, माइक्रोसॉफ्ट हो, एसेंचर हो, TCS हो, विप्रो, दुनिया की सारी कंपनीज़ को मार्केटिंग की ज़रूरत होती है, ब्रांडिंग की ज़रूरत होती है। सो MBA मार्केटिंग वालों को हर जगह जॉब अवेलेबल होती है। उन कंपनीज़ की वेबसाइट में ऑनलाइन जाके आप वहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, ये सारा जो बातचीत थी MBA मार्केटिंग के बारे में थी। और अभी जो पूरी सीरीज चल रही है हमारे सोर्स की, वो MBA के बारे में चल रही है, मैनेजमेंट स्टडीज़ के बारे में चल रही है। यदि आपके मन में कोई सवाल है तो वो कमेंट बॉक्स में पोस्ट करें। कोई सजेशन है आपके दिमाग में हमारे सोर्स को लेकर तो वो भी आप वहाँ पे कमेंट बॉक्स में पोस्ट करें। इसके अलावा दोस्तों, यदि आप हमें फेसबुक में देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें, और यदि आप हमें यूट्यूब में देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और इस शो को अपने दोस्तों तक पहुँचाने के लिए फेसबुक में, व्हाट्सएप में शेयर ज़रूर करें। साथ जुड़े रहें और देखते रहें KMS करियर TV। थैंक्स फॉर वॉचिंग।